Good evening, everyone. Welcome to Success Seminar classes. Our today's topic is stem morphology. Now, what is a stem? एक stem क्या होता है? अगर हम basic तरीके से देखें, what is a stem? Now, stem वो portion है जो earth का geotropically negative होता है and phototropically positive होता है. It means वो portion जो sun की तरफ होगा और अर्थ से कनेक्टेड होगा उसको हम स्टेम बोलेंगे, प्लांट का वो पोर्शन. नाउ स्टेम के अंदर क्या क्या होते हैं? लीव्स होती हैं, फ्लावर्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं और समटाइम्स उसमें फ्रूट्स होते हैं. ओके, नाउ द स्टेम अराइजेस फ्रॉम प्रिम्यूल एंड बेयर्स लीव्स ब्रांचेस एंड फ्लावर्स. इट इज जनरली इरेक्ट, स्ट्रॉन्ग एंड नेगेटिवली जियोट्रॉपिक. अब जो प्लांट का सबसे इंपॉर्टेंट वो होता है, क्या बोलते हैं, फीचर है, वो है उसमें नोड्स और इंटर नोड्स होना. ये नोड्स प्लांट की कुछ दूरी पे सर्कुलर हार्ट सर्कुलर स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, इसको हम नोड्स बोलते हैं. और दो नोड्स के बीच के डिस्टेंस को हम बोलते हैं इंटर नोड्स. ओके, इस नोड से हमारे पास हम प्लांट इस नोड थ्रू दिस नोड्स प्लांट लीव्स बनाता है और ब्रांचेस बनाता है. नाउ अदर इम्पॉर्टेंट फीचर इज प्रेजेंस ऑफ एपिकल बड. ये एपिकल बड जो होती है वो प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करती है. तो अगर हम ओवरऑल पूरा इंट्रोडक्शन लें स्टेम का, तो द स्टेम अराइजेस फ्रॉम द प्रिम्यूल एंड बेयर्स लीव्स ब्रांचेस एंड फ्लावर्स. इट इज जनरली इरेक्ट, स्ट्रॉन्ग, नेगेटिवली जियोट्रॉपिक एंड स्टेम्स आर डिफ्रेंशिएटेड इंटू रीजन्स called nodes. Okay, now these nodes give rise to branches and leaves. The portion between two nodes is called as internode. Now the growing apex of a stem is covered by a numerous tiny developing leaf called as apical bud. The buds arising in the axil of leaves are also called as, are also termed as axillary and or lateral buds. Now, एक overall briefing थी stem के बारे में. Overall एक briefing दी थी कि stem वो portion होगा जो erect होगा, hard होगा, earth के perpendicular होगा, geotropically negative होगा, phototropically positive होगा, leaves होंगी, branches होंगे, sometimes flowers and fruits, nodes, internodes. एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है, इसे हम प्लांट एक प्लांट के स्टेम को इमेजिन कर सकते हैं. नाउ व्हाट इज द स्टैंडर्ड डेफिनेशन ऑफ प्लांट, सॉरी व्हाट इज द स्टैंडर्ड डेफिनेशन ऑफ स्टेम. नाउ अ स्टेम इज द मेन असेंडिंग एक्सिस ऑफ ए प्लांट व्हिच डेवलप्स फ्रॉम द प्रिम्यूल एंड एपिकोटल ऑफ द एम्ब्रियो. इन अ फ्लावरिंग प्लांट इट बेयर्स लीव्स, branches, flowers and sometimes fruits. It has nodes and internodes which distinguish it from other plant parts even if it happens to be a underground stem. Now it comes, what are salient features of plant? The most important feature of plant is stem is that it is geotropically negative and phototropically positive. That is, it moves away from the earth and towards the light. Second, another important point is presence of nodes and internodes. If the stem is green in color, it may perform the function of photosynthesis. Next point, in some cases the stem bears hairs. If there are hairs, the hairs must be multicellular. Now, these are the functions of stem. These are the salient features of the stem. Now, functions of stem. The most important function of the stem is support. As root provide anchorage to the plant, stem provides support to accessory parts of the plant, such as leaves, other branches, flowers and fruits.
second point is storage. Plant help in storing of organic material and even in the translocation and conduction of this organic material to distant point of the stem or plant. Next, protection. Stem get modified into thorns, and these thorns protect the plant from getting browsed by wild animals. These are the important functions of the plant. Next, classification of plant. Now, plant ka classification do criteria pe karte hain. Pehla uski height and strength. The plant is classified on the basis of the criterion of the classification of plant. The criteria of classification of stem is based on first height and strength, and second based on lifespan. On the basis of height and strength, height or strength ke basis pe there are three categories hoti hain. Pehla hai herbs, shrubs or trees. Herbs wo hote hain क्योंकि बहुत सॉफ्ट स्टेम प्लांट होते हैं, जैसे कि ग्राउंडनट. सेकंड, शर्ब्स जो होते हैं वो एक मिडिल साइज प्लांट होते हैं, थोड़े से वुडी होंगे, ब्रांचिंग भी शो करेंगे, और उसका वो पूरा प्लांट जो होगा वो एक बुश लाइक अपीयरेंस देगा. फॉर एग्जांपल कॉटन है, और जो ट्री होगा वो कम्प्लीटली एक स्ट्रॉन्ग पौधा होगा जिसके एक टॉल और स्टाउट ट्रंक होगा, और उसमें जबरदस्त तरीके से ब्रांचिंग होगी, जिसको हम प्रोफ्यूसली ब्रांचिंग कहते हैं. इसका एग्जांपल होता है मैंगो. नाउ क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन लाइफ स्पैन के बेसिस पे प्लांट को हम तीन कैटेगरीज में रखते हैं. दैट इज एनुअल, बाइनियल एंड पेरिनियल. एनुअल्स आर द दोज प्लांट्स व्हिच कंप्लीट देयर लाइफ साइकिल इन वन सीजन, दैट इज राइस. बाइनियल्स आर दोज प्लांट्स व्हिच कंप्लीट देयर लाइफ साइकिल इन टू सीजंस, लाइक इन रेडिश. And perennials, they are lifelong. They are the plant which live for years are called as perennial plants. Next, now, like we have different form of roots, different types of leaves, there are different types of stems. The stems are of two types. पहला वो underground है जो earth के अंदर चलती हैं, और एक earth के ऊपर रहने वाली. Now, what is the definition of underground stem? The stems of some plants remain in ground and serve the function of pollination and storage of food. वो stems जो earth के अंदर होती हैं और एक मछली का जाल पकड़ने वाला जाल होता है ना, उस तरह से network बनाते हैं और वहाँ पे food store करते हैं, अपने लिए food store करते हैं, वो underground stem होती हैं. अब underground stem के कौन कौन से forms होते हैं? पहला है rhizome, दूसरा है bulb, तीसरा है comb and tuber. First is rhizome, second is bulb, third is comb and tuber. Rhizome का example banana है, bulb का example onion है, कॉम का एग्जाम ग्लैडुअलस है, और ट्यूबर का एग्जाम एग्जाम्पल पोटैटो है. नाउ व्हाट इज राइजोम? राइजोम आर द पोस्ट्रेट एंड थिकेंड स्टेम्स दैट ग्रो हॉरिजॉन्टली इन द ग्राउंड. नाउ नोड्स आर मार्क्ड एट स्केल्स, बेयर्स लीव्स विद बर्ड्स ऑन ब्रांचेस इन देयर एक्सिल, दे प्रोड्यूस एडवेंटिशियस रूट्स. अब इसका बेस्ट एग्जांपल जो है राइजोम का, एक जिंजर है. अगर आप जिंजर को देखें तो वो थिक होती है अदरक, उसमें स्केल्स बने होते हैं, और उसमें एडवेंटिशियस बर्ड्स होती हैं, सॉरी एडवेंटिशियस रूट्स होती हैं. तो वो एग्जांपल है राइजोम का. अब आता है बल्ब. बल्ब क्या होगा? लहसुन और अनियन. अगर आप लहसुन को देखें तो एक एग्रीगेशन होता है, वो छोटे छोटे बल्बलेट्स का. एक उस बल्बलेट को अगर बाहर निकालें तो वो फ्लैशी होता है, वाटरी होता है, उसमें स्मेल आती है, उसको हम बोलते हैं बल्ब. अ बल्ब इज कैरेक्टराइज्ड बाय द प्रेजेंस ऑफ हाईली कंडेंस्ड डिस्कॉइडियल स्टेम एंड लार्ज नंबर ऑफ फ्लैशी स्केल लीव्स. अ क्लस्टर ऑफ एडवेंटिशियस रूट्स इज सीन एट द बेस. अगर आप लहसुन को देखें तो उसकी जो टिप होगी वहां के सारे जुड़ जाते हैं, और उसके बेस में एक गुत्थी सी बनी होती है जड़ों की, वो होती है एडवेंटिशियस रूट्स. द टर्मिनल बड एट द सेंटर गिव राइज टू एरियल शूट. जहां से वो जुड़ जाते हैं उसके ऊपर से हरे रंग की डंडी निकलती है, उसको बोलते हैं एरियल शूट. द एक्सिलरी बड्स कैन गिव राइज टू न्यू प्लांट्स. अगर हम उस एक बल्ब को निकालें, उसको अलग से सो कर दें, उसमें से एक नया प्लांट बन जाएगा. तो अब देखिए बल्ब कैसा होगा. बल्ब जो वाला पौधा होगा वो फ्लैशी होगा, थिक होगा, वाटरी होगा, एक डिस्कॉइडियल शेप में होगा, उसमें एडवेंटिशियस रूट्स उसके बेस पे होंगी,
और अगर उसको अलग से लगा देंगे तो एक नया पौधा निकल आएगा। नाउ कॉम क्या होता है? हमने अरबी खाई है सबने, उसको हम कॉम बोलते हैं। वो अर्थ के अंदर होती है, फ्लैशी होती है, थिक होती है, फ्लैशी होती है और हार्ड भी होती है कई बार, उसको हम उबाल के खाते हैं। नाउ द स्वोलन बेस ऑफ एन अंडरग्राउंड स्टेम एक्सिस एनक्लोज्ड बाय ड्राई स्केल लाइक लीव्स। द डिफरेंस बिटवीन द बल्ब एंड द कॉम इज कॉम हैज ग्रेट अमाउंट ऑफ स्टेम टिश्यू विद डिस्टिंक्ट नोड्स एंड इंटर नोड्स। आप अगर बल्ब में देखेंगे तो बल्ब में आपको इंटर नोड और नोड्स नहीं दिखाई देंगे, लेकिन अगर आप एक कॉम को देखेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल अरबी को देखेंगे, आपको उस पर दिखाई देगा, अलग अलग पोर्शंस उसमें दिखाई देते हैं। जैसे अदरक में मार्क होते हैं, वैसे ही कॉम में भी लाइनिंग सी मार्क्ड होती है। थर्ड कम्स ट्यूबर। व्हाट इज ट्यूबर? एग्जाम्पल पोटैटो। पोटैटो इज अ मॉडिफाइड स्टेम, ये भी इसका एग्जाम्पल है। अगर हम पोटैटो का कुछ पोर्शन, कभी एट टाइम्स हम देखते हैं कि पोटैटो कभी कभी हमें हरा हरा से दिख जाता है, सब्जी लेते हैं, क्यों? क्योंकि वो जो पोर्शन होता है वो अर्थ से बाहर आ जाता है और फोटोसिंथेसिस करता है, इसलिए पोटैटो स्टेम भी है। पोटैटो द मॉडिफाइड स्टेम विच डेवलप्स अंडरग्राउंड बाय स्वेलिंग ऑफ टिप्स ऑफ ए स्टेम। इट स्टोर्स लार्ज अमाउंट ऑफ रिजर्व मटेरियल्स मेनली स्टार्च। अब सबसे इंपॉर्टेंट फीचर क्या है पोटैटो पे? पोटैटो पे आई होती है, ठीक है, और ये पोटैटो का एक नोट को रिप्रेजेंट करती है। तो इन बनाना अन्य ग्लैडो पोटैटो में यही फर्क होता है कि पोटैटो में एक आई होती है, और फिर अगर आप पोटैटो के देखें तो कवर ना निकालें, तो उस पील ऑफ ना करें, तो उसमें आपको हल्के से स्पॉट्स दिखाई देंगे, उस स्पॉट को हम आई कहते हैं। नाउ अब आता है सब एरियल। सब एरियल प्लांट्स क्या हुए? जो प्लांट अर्थ के ऊपर हों या उसके अंदर चले जाएं, जो स्टेम्स वो प्लांट की, वो स्टेम्स जो उसके ऊपर हो और जो उसके आया अर्थ में हो, अर्थ के अंदर हो, उसको हम सब एरियल प्लांट्स बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल इनको क्रीपर्स बोलते हैं, जैसे कि बेसिकली क्रीपर्स कहे जाते हैं। अब नाउ डेफिनेशन कम्स, हियर कम्स द डेफिनेशन। इन सम प्लांट्स ब्रांचेस आर वीक, लाई प्रोस्ट्रेट ऑन द ग्राउंड और मे बी बरिड इन द टॉप सॉइल। बरिड होते हैं टॉप सॉइल में। दे डेवलप एडवेंटिशियस रूट्स एट द नोड्स। दे डेवलप एडवेंटिशियस रूट्स, आप ध्यान रखिएगा, सब एरियल प्लांट में एडवेंटिशियस रूट्स होती हैं, वो उनके नोड्स पे बनती हैं, और ये अगर डिटैच होकर कहीं और गिर जाएं तो वहां पर एक दूसरा पौधा ऑर्गेनाइज कर देती हैं। सो आई विल कंटिन्यू। दे डेवलप एडवेंटिशियस रूट्स एट द नोड्स एंड इंडिपेंडेंट प्लांट मे बी ऑब्टेन बाय डिटैचिंग द एंटायर ब्रांच और ए नोड। सच प्लांट्स आर कॉल्ड एज क्रीपर्स। Now, creepers are of following types. पहला हो गया runner, second हो गया sucker, और third हो गया stolon. अब runner का example oxalis हो गया, suckers का example chrysanthemum हो गया, और stolon का example jasmine हो गया. Now, runners. Stem with long internodes running horizontally on the surface of soil. वो stem जिसके बहुत दूरी पर nodes हों और वो earth के horizontally चलती है, उसको हम बोलते हैं रनर्स। रूट्स आर गिवन आउट एट नोड्स, और इनके जो नोड्स से रूट्स निकलती हैं, एक्सिलरी बड्स जो होती हैं वो नए शूट को फॉर्म करती हैं, देयरफॉर एक्सिलरी बड फॉर्म्स अ न्यू शूट। इसका एग्जांपल है ऑक्सैलिस। सेकंड आया सकर्स। सकर्स का एग्जांपल क्राइसैंथेमम है। अब इसमें क्या होता है, दे आर लाइक रनर्स, ये भी बिल्कुल रनर्स की तरह होते हैं, बट ओरिजिनेट, या ओरिजिनेट कहां से करते हैं, बेसल एंड अंडरग्राउंड पोर्शन ऑफ ए स्टेम। तो मेन स्टेम का जो बेसल पोर्शन होगा या उसका जो पोर्शन अर्थ के अंदर होगा, वहां से सकर्स आते हैं। ये शॉर्ट होते हैं और कठोर, स्टाउट एंड शॉर्टर होते हैं, स्टाउटर देन रनर्स। रनर्स लंबे लंबे होते हैं उसमें, क्योंकि रनर्स लंबे इसलिए होते हैं क्योंकि दो नोड्स के बीच में डिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है। ये रनर्स छोटे इसलिए होते हैं इसके वजह से नोड्स के बीच में डिस्टेंस बहुत कम होता है। इसका एग्जाम्पल क्या हुआ, क्राइसैंथेमम। Now, jasmine. Jasmine is the example of stolon. Stolon is a slender lateral branch that arises from the base of main axis. Base of main axis. They grow airily and branch arches downward to branch outwards, they come out and it touch the earth.
एंड इट गोज इन सेपरेट प्लांट. होता क्या है कि ये एक मेन प्लांट के अंदर एक लेटरल ग्रोथ होती है, और ये ग्रोथ क्या होती है, जब ये बढ़ती बढ़ती रहती है तो इसमें से एक और ब्रांच निकलती है, वो ब्रांच जाके अर्थ से कनेक्ट हो जाती है. व्हेन इट टच द अर्थ इट फॉर्म्स अ न्यू प्लांट, ये बोलते हैं स्टोलोन. नाउ मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, हमने मॉडिफिकेशन ऑफ रूट्स पढ़े, हमने मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम. ठीक है, स्टेम्स जो मॉडिफाई होते हैं, स्टेम का मॉडिफिकेशन टू स्टेम मॉडिफाइज टू परफॉर्म स्पेशल फंक्शंस. ये कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस परफॉर्म करती है, लाइक लीव्स, लीव्स जो मॉडिफाई करती हैं थॉर्न्स में, टेंडल्स में, फ्लैशी स्टेम्स में, एडवेंटिशियस बड्स में, सॉरी एडवेंटिशियस रूट्स पे भी रूट्स मॉडिफाई कर जाती हैं. फॉर्म्स ऑफ क्या हमने पढ़ा, फेसिकुलर फॉर्म्स, टैप रूट की फॉर्म्स पढ़ी, सब मॉडिफिकेशन पढ़े हैं हम लोगों ने. तो कोई भी मॉडिफिकेशन इसलिए होता है ताकि उसका प्लांट अडॉप्ट कर सके सिचुएशन के अकॉर्डिंग, या फिर कोई स्पेसिफाइड फंक्शन परफॉर्म कर सके. तो मॉडिफिकेशन स्टेम में क्या क्या हो गए, टेंड्रिल्स, थॉर्न्स, फाइलोक्लैड्स एंड क्लैडोड्स. टेंड्रिल का एग्जाम्पल हमें सुनने को मिलता है ग्रेप्स में, थॉर्न्स का एग्जाम्पल मिलता है बोगनविलाई में, और फाइलोक्लैड का एग्जाम्पल मिलता है किसुनेरिया में, और क्लैडोड का एग्जाम्पल मिलता है एस्पैरागस में. नाउ क्वेश्चन ये आता है कि टेंड्रिल क्या होता है. अगर आपने कभी किसी बेल को ध्यान से देखा हो, चाहे वो कद्दू की हो, लौकी की हो या अंगूर की हो, उसमें स्पाइरल कलर का स्ट्रक्चर निकलता है स्प्रिंग की तरीके से, वो टेंडिल होता है. द टेंडल्स आर दी स्लेंडर एंड स्पाइरली कॉइल्ड स्ट्रक्चर्स एंड हेल्प द प्लांट्स इन क्लाइंबिंग. तो टेंडिल का एक ही फंक्शन होता है, ये प्लांट को क्लाइंब करने में हेल्प करती है. नाउ थॉर्न्स, सही होता है थॉर्न्स. थॉर्न्स का फंक्शन क्या है, थॉर्न्स अगर हम देखें तो वुडी होते हैं, स्ट्रेट होते हैं, पॉइंटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं. अब ये क्या करते हैं, ये रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन को भी कम करते हैं, दूसरा ये किसी भी जानवर को उस पौधे को खाने से बचाते हैं. अब इसका अगर हम पढ़ें तो ये मिलेगा, द ऑक्सिलरी बड्स डेवलप इनटू वुडी स्ट्रेट एंड पॉइंटेड स्ट्रक्चर्स दैट आर कॉल्ड एज थॉर्न्स, दे मे हैव लीव्स. द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म बाय द थॉर्न्स इज आर प्रोटेक्शन, इज प्रोटेक्शन ऑफ protection of plant by browsing animals. browsing animals मतलब जो रहा कोई जानवर आकर उसे खाना ले, कांटे होंगे तो उसके चुभेंगे, तो या उसे जब वो बाइट करने की कोशिश करेगा, वो खाने की कोशिश करेगा तो चुभेंगे, इस तरीके से ये प्रोटेक्ट करते हैं. दूसरा जो फंक्शन एक और होता है कि थॉर्न्स जो होते हैं वो वाटर ट्रांसपिरेशन को भी रिड्यूस करते हैं. नेक्स्ट फाइलोक्लैड्स, इसका एग्जाम्पल है कैसुनेरिया में. अब इसमें क्या होता है, फाइलोक्लैड्स में जो स्टेम होती है वो फ्लैशी हो जाती है, और ऐसी स्टेम हमें कहाँ मिलती है, कैक्टस जैसे पौधों में. कैक्टस हमें कहाँ मिलता है, एरिड रीजन में. अब ये स्टेम ग्रीन इन कलर होती है, तो ये फंक्शन परफॉर्म करती है फोटोसिंथेसिस का. और इसमें भी नोड्स और इंटरनोड्स होते हैं और लीव्स भी होती हैं, बट ये सबके सब स्पाइंस में रिड्यूस हो जाती हैं. वही स्पाइंस थॉर्न्स क्या, क्यों, ताकि ये फोटोसिंथेसिस को रिड्यूस कर सकें. नाउ what is phylloclad, the plant of arid region have fleshy cylindrical or flattened stems. Now they contain chlorophyll and perform the function of photosynthesis. They have several nodes and internodes and even leaves. The leaves are reduced to spines or thorns. Example Cassiopeia. जो भी modification होगा वो सिर्फ protection के लिए किया गया है plant में, या फिर उस स्टेम में मॉडिफिकेशन हुआ है उसको आगे ग्रोथ के लिए, या फिर ग्रोथ तो नहीं कहना चाहिए, आगे मूव करने के लिए, या फिर हेल्प करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए. लास्ट है क्लैडोड. क्लैडोड क्या हुआ, क्लैडोड बिल्कुल सिमिलर होता है फाइलोक्लैड्स के, बट इसमें एक या दो इंटरनोड्स होते हैं. ये एक पत्ती की तरह होता है और इसके जो स्केल्स होते हैं बहुत रिड्यूस होते हैं. तो अब कैसुनेरिया और सॉरी फाइलोक्लैड्स और क्लैडोड में ज़्यादा वो नहीं है, डिफरेंस नहीं है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि पत्तियां, क्लैडोडेट में क्या होता है कि पत्तियां जो फाइलोक्लैड में पत्तियां रिड्यूस होकर के स्पाइंस बन जाती हैं, इसमें से पत्तियां रिड्यूस हो जाती हैं और स्केल लाइक स्ट्रक्चर बना लेती हैं. और ये कुछ ना कुछ एक मॉडिफाइड फंक्शन ही या मॉडिफाइड फॉर्म ही हुआ है फाइलोक्लैड्स का. लिखिए सॉरी क्लैडोड्स, दे आर फाइलोक्लैड्स with one or two internodes only. It resembles a leaf.
It arises in the axil of a much reduced scale leaf, for example, asparagus.